क्या आप भी नींद में दांत पीसते हैं? राधे राधे, मैं हूँ डॉक्टर काजल। अगर सुबह उठते ही जबड़े में दर्द या सिर दर्द या दांतों में सेंसिटिविटी होती है तो ये ब्रुक्सिज्म के संकेत है। लंबे समय तक दांत पीसने से दांत घिस भी सकते हैं और टूट भी सकते हैं। इसे ब्रुक्सिज्म कहते हैं। इसके मुख्य कारण होते हैं जैसे कि बहुत ज़्यादा तान तनाव रहना या सही तरह से नींद ना होना या दांतों का अलाइनमेंट सही ना होना। इस वजह से ब्रुक्सिज्म हो सकता है। तो इससे बचने के लिए हमें नाइट गार्ड यूज़ करना चाहिए, जिससे इसे रोकने में मदद मिल सकती है।